अगर खांसी 3 हफ्ते से ज्यादा समय तक बनी रहे तो ये सिर्फ वायरल नहीं हो सकता। ऐसा हो सकता है क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस, अस्थमा, पोस्ट कोविड सिम्टम या फेफड़ों में संक्रमण। खांसी के साथ अगर बलगम आ रहा है, सीने में दर्द हो रहा है या सांस फूल रही है तो जांच करवाना जरूरी है। याद रखिए, पुरानी खांसी शरीर का अलार्म है, इसे अनदेखा मत कीजिए।